दोस्तों क्या होगा जब बहुत सारे अनार को वॉशिंग मशीन के अंदर डालकर उसमें आग लगा दिया जाए। उसके बाद क्या ये वॉशिंग मशीन सरवाइव कर पाएगी या उसका क्या हाल होगा, चलिए देखते हैं। वैसे इस एक्सपेरिमेंट को किया है एक्सपेरिमेंट किंग यूट्यूब चैनल वालों ने, तो वीडियो का सारा क्रेडिट भी उनको ही जाता है। वैसे दोस्तों जब तक इनके अंदर आग लगाया जा रहा है उससे पहले ही आपसे कुछ कह रहे हो, वो आप सुन लीजिए। उससे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। आपका एक लाइक मिलता है तो हमें बहुत ज्यादा खुशी मिलती है, मोटिवेशन मिलती है और ऐसे वीडियो बनाने का मन करता है। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है। तो अब मैं इस बड़े सारे अनार को आग लगाकर इसके अंदर छोड़ दूं। दोस्तों समय आ गया जिसको आपको बेसब्री से इंतजार था। वैसे जब इस वॉशिंग मशीन के अंदर सभी अनारों के अंदर आग लगाया गया उसके बाद जो वॉशिंग मशीन का हाल हुआ वो तो आप इस वीडियो में देख ही लीजिए।